दोस्तों यहाँ पर ये लड़की अपने नौकर रामू को एक चाटा मारती है क्योंकि इसने इस गाड़ी पर एक स्क्रैच डाल दिया था। लेकिन इसका नौकर रामू कहता है मैम साहब मैंने ये स्क्रैच नहीं डाला। अभी ये लड़की कहती है कि तुझे इसके पैसे देने होंगे। जब ये नौकर मना करता है तो यह उसके ऊपर चिल्लाने लगती है। तभी वहाँ से एक लड़का निकल के आता है और उसके बाद जो उस लड़के ने करा उसे देखने से पहले अगर आप इस तिरंगे का जरा भी सम्मान करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट में अपना नाम जरूर बताएं। यहाँ पर ये लड़का आता है और कहता है मैम मैंने सब कुछ देख लिया कि आपने क्या करा। रामू से कहता है तुम इसके यहाँ पर नौकरी मत करो, मैं तुम्हें अपने ऑफिस में बढ़िया नौकरी देता हूँ।